रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद रखती हूँ आप बहुत खुश होंगे। और मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हुई हूँ। ये मैंने चने ले लिए हैं, ये मैंने अच्छी तरीके से इनको धो लिया है और रात भर भिगो के रख दिए थे। और मैंने उस पानी को 2-3 पानी से फिर निकाला है, निकाल के और उधर जो है तो पानी मैंने बॉयल करके ऊपर चढ़ा हुआ और बॉयल हो रहे हैं। मैं पानी ये चने जो है तो मैं पानी को उसके अंदर डालूँगी और आपको दिखाती हूँ आगे। सकते ये देख सकते हो, ये पानी ये मैंने बॉयल किया, ये चने सारे इसके अंदर मैं शामिल कर रही हूँ। इस तरह से ये सारे पानी बॉयल हुए था, उबला पानी, उसके अंदर मैंने ये डाले चने, उसके अंदर मैंने ये शामिल कर दिए। ये अभी जो है तो इसको बॉयल करूँगी, इसको जब ये गल जाएंगे और फिर आपको दिखाती हूँ इसको क्या करना है। ये इसके अंदर और मैं कुछ ये चना चाट मसाला ये इसके अंदर मैं शामिल करूँगी। और इसके अंदर ये हर बंदा सिर्फ बॉयल करता है और नमक सिर्फ डालता है। अगर मैं ये तो ये हल्दी ये भी इसके अंदर मैं शामिल कर रही हूँ। और इसके अंदर जो है तो मैं नमक 1 चम्मच नमक शामिल कर दूँगी। ये भी अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर देना। मिक्स करके इसको मैं ढक्कन लगाती हूँ। इसको ढक्कन लगा के और फिर इसको घंटे के लिए छोड़ देना है और इससे बाद फिर आपको दिखा। ये भी देख सकते हो, ये मैंने बॉईल कर लिए चने बॉईल हो गए हैं। ये देख सकते हो, ये मैंने ढक्कन उतार दिया, पानी खुश्क हो गया, ये देख सकते हो इस तरह से। और मैं अभी इनको ठंडा करके फिर आपको दिखाती हूँ क्या करना है। ये देख सकते हो, ये ठंडे हो चुके हैं माशाल्लाह से। ये सारे खुश्क हो गए हैं, पानी इनका खुश्क हो गया है। और ये अब हारों से नहीं बॉयल हो सकते, हारों जो बॉयल करो ये करो वो मुसीबत होती है। अभी ये जो है तो इकट्ठे मैंने बॉयल करके ये जो है ना तो स्टोर करके रख सकते हो। ये जितनी आपने डालने हैं शॉपर में डाल के इस तरह थैलियाँ ले लेनी है। इस तरह बाज़ार से मिल जाती हैं, ये नहीं है तो कोई और ले लो, जो भी मिल सकती है। इस तरह मिले के और इसमें आप स्टोर कर सकते हो। इस तरह थैलियों में पैक करके मैं आपको ये दिखा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देख सकते हैं इस तरीके से जितने आपने रखना है थैली रख के। और मैं आपको सारी भर के दिखाती हूँ। बना लेने, ये देख सकते हैं इस तरह मैंने पैकेट बना लिए। इनको यूँ करके इनको पैक कर देना है। इस तरह के पैकेट बना लिए। पैकेट बना के इनको फ्रीज़र में ऊपर रख देने हैं। ये चने हर रोज़ बॉयल नहीं होते, आज मैंने 1 दिन बॉयल कर लिए। जितनी ये जो है तो 1 मंथ 2 मंथ के लिए कभी भी ख़राब नहीं हो सकती। इनको फिर जैसे निकालना हो निकाल के पानी पहले गर्म कर लेना है। पानी गर्म करके और उसके अंदर ये शामिल कर देनी। ये थैली खोल के इस तरह के खोल के उसके अंदर शामिल कर दोगे। 2 मिनट के बाद उसको निकाल दोगे। चने ऐसे लगेंगे बिल्कुल ताज़े, नहीं ऐसा लगता है जैसे अभी बनाए, इस तरीके से ये ताज़े हो जाएंगे। और ये रेसिपी ज़रूर फॉलो करना है और ज़रूर जो है तो ये बनानी है इंशाअल्लाह ताला। तो ये 1 महीने के 2-3 महीने तक कभी ख़राब नहीं हो सकते। इसी तरह ताज़े के ताज़े निकलेंगे और ताज़े बनेंगे। ऐसे लगेंगे अभी कहीं ने किसी ने बॉयल करके ये बनाए हैं चना चाट। मैं इजाज़त चाहती हूँ, नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगी। खुदा हाफ़िज़। मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरी वीडियो पूरी देखा करो, आप लोगों का प्यार मोहब्बत मिलती है। कल नई रेसिपी के साथ मैं हाज़िर हूँ।